अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम फ़ैसल है और आप देख रहे हैं ऑल अबाउट इलेक्ट्रिक सीरीज़ यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे एक कंप्लेन के बारे में कि इंडोर फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। इसकी क्या रीज़न हो सकती है और कैसे हमने इसको सोल्व किया, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपको डेली बेसिस पे HVAC से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंडोर का फ्रेंड्स जो ब्लोअर है वो हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो रीज़न थी इसकी आवाज़ करने की, इसकी फ्रेंड रीज़न ये थी कि इसका जो इंडोर का ब्लोअर है वो फ्रेंड्स इसके अंदर प्ले नहीं थी। प्ले होनी चाहिए, राइट लेफ़्ट पर प्ले होनी चाहिए, लेकिन इसकी प्ले थी, लेकिन ये फिर भी आवाज़ कर रहा था। लेकिन आवाज़ क्यों कर रहा था, इसकी रीज़न ये थी कि इसकी जो प्ले है लेफ़्ट साइड से ज़्यादा थी और राइट साइड से कम थी, जिस वजह से आवाज़ कर रहा था। राइट साइड से फ्रेंड्स ये कहीं ना कहीं से अटक रहा था। जब हम इसको घुमाते थे तो इसकी आवाज़ आती थी। तो फ्रेंड्स, हमने क्या किया, इसका स्क्रू होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, कैमरा इसके करीब करता हूँ ताकि आपको अच्छे से इसका स्क्रू जो है वो नज़र आ जाए। हमने क्या किया, हमने इसका जो स्क्रू है फ्रेंड्स इसको लूज़ किया। ये आप देख सकते हैं, ये इसका स्क्रू है, इसको हमने लूज़ किया। फिर इसको थोड़ा सा लेफ़्ट किया, क्योंकि राइट साइड पे ये ज़्यादा था। इसको थोड़ा सा लेफ़्ट करके फिर इसको घुमा के देखा, जहाँ पर फ्रेंड्स इसकी आवाज़ नहीं आ रही थी वहाँ पर रख के फ्रेंड्स हमने इसको टाइट कर दिया। यहाँ पर आप टाइट करने के बाद फिर फ्रेंड्स हमने इसको घुमा के देखा। जब इसकी आवाज़ मुकम्मल बंद होगी तो फिर हमने इसको ओके कर दिया, इसको टाइट कर दिया। तो जब भी आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को मिले तो सबसे पहले आप इसका ब्लोअर चेक करें कि इसकी ब्लोअर ठीक है। आप इसको घुमा के देखें, अगर इसके ब्लोअर से आवाज़ आ रही है तो फ्रेंड्स आप इसको लूज़ करें, इसके स्क्रू को। फिर आप इसको राइट लेफ़्ट घुमा के देखें, जहाँ पर फ्रेंड्स इसकी जो आवाज़ है वो बंद हो जाए वहाँ पर रख के फ्रेंड्स आप इसको टाइट कर दें। दूसरी रीज़न फ्रेंड्स ये है कि इसके अंदर कोई चीज़ ना चली जाए, आप वो भी चेक कर लें। अगर कोई चीज़ नहीं है तो इसके ब्लोअर को घुमा के देख लें। ये दो ही रीज़न ज़्यादातर इसके होते हैं ब्लोअर के आवाज़ करने के। तो जब आप ये चीज़ें कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपकी जो आवाज़ है वो ठीक हो जाएगी, आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पर न्यू है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो पर। थैंक यू सो मच।